शहर हैदराबाद के मशहूर सरकारी दवाखाना उस्मानिया, नीलोफर, गांधी अस्पताल के करीब पाए जाने वाले आवारा कुत्तों की हलचल से मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। वहीं जीएचएमसी की जानिब से इन कुत्तों की मुंतकिली की पहल से मरीजों में बहाली देखी गई। तफसीलात के मुताबिक शहर हैदराबाद में वाक़ मशहूर सरकारी अस्पताल गांधी, उस्मानिया और नीलोफर के करीब कई आवारा कुत्ते घूमते हुए नजर आते हैं, जिससे मरीजों में खौफ व हरास पाया जाता है। जबकि कई बार इस जानिब तवज्जो देने की मरीजों की जानिब से शिकायत भी की गई, ताहम इस मसले की कोई यकसवी नहीं की गई थी। लेकिन जीएचएमसी वेटरनरी डिपार्टमेंट के अहदेदारों ने दवाखाना नीलोफर के अहाते में पाए जाने वाले तकरीबन 5 आवारा कुत्तों को पकड़कर उन्हें अंबरपेट मुंतकिल कर दिया है, जिससे मरीजों में बहाली देखी गई है। कितने पकड़े सुबह से अब तक? 11 है ना।